तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भुवन सिंह चौहान और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो के अंदर, जहां पे दोस्तों आज हम बात करेंगे कार ऑडियो के ऊपर। देखिए दोस्तों, हमारा जो कार ऑडियो का सेटअप है वो एक डिफरेंट होता है। ये हमारे घर के ऑडियो सेटअप से थोड़ा डिफरेंट होता है, क्योंकि गाड़ी जब मूव करती है उसमें कुछ वाइब्रेशंस जो हैं वो प्रोड्यूस होते हैं, जिसकी वजह से आपको एक गाड़ी के अंदर एक इस तरह की साउंड जो आती है। ठीक है, तो इसका जो स्पीकर्स होते हैं, सबवूफर्स होते हैं, उनको थोड़ा सा लाउडर बनाना पड़ता है घर के स्पीकर्स के मुकाबले। क्योंकि दोस्तों गाड़ी जब चलती है तो ये अपनी एक नॉइस प्रोड्यूस करती है, और जिसको डैम्प करने के लिए बहुत सारी डैम्पिंग्स आती हैं, मार्केट में अवेलेबल हैं। लेकिन अब देखो यार, मैं तो हूँ जुगाड़ू, मुझे चाहिए सस्ते में बढ़िया काम। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने सस्ते में बढ़िया काम क्या कर रखा है। उतना सस्ता भी नहीं है, लेकिन ये रखो कितना होगा टोटल, धीरे धीरे करके लिया था। देखो 10,000 के अंदर, 10,000 के अंदर। ठीक है, तो चलो शुरुआत करते हैं। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी डिक्की से कि अब देखो, एक कार का ऑडियो जो कंप्लीट होता है वो होता है कि तीन चीज़ों से। ठीक है, हाई, मिड और लोज। सो मेरे पास है ये भारत किंग की बेस ट्यूब, जो कि 10 इंचज़ में है, और इसमें मैंने स्पीकर्स क्या क्या लगा के रखे हैं। आप यहाँ से देखिए, सो दोस्तों जैसे आप यहाँ पे देखेंगे, एक सोनी का स्पीकर है, और जो कि थोड़ी अच्छी आवाज़ नहीं करता है। इसको काफ़ी टाइम हो गया, लगभग कितने साल। और ये एक मैंने लोकल मार्केट से लिया था, एक स्पीकर ये अलग से, लेकिन इसको मैंने कनेक्ट करके नहीं रखा है। इसमें मैंने लगाया हुआ है एक आपका होम थिएटर का जो सैटेलाइट स्पीकर आता है उसको। ठीक है, इसको मैंने यहाँ पे रखा था, लेकिन यहाँ पे अच्छी साउंड नहीं आ रही है। इसको मैंने यहाँ पे रखा है तो ये मेरे को अच्छी सराउंड दे रहा है। नीचे से एम्पलीफाई हो रही है थोड़ा कैबिनेट की वजह से। और ये 10 इंच का सबवूफर है, जिसकी मैंने सेटिंग कर रखी है। मुझे लो और क्वालिटी बेस ज़्यादा पसंद है, घुम घुम भी करता है, घुम घुम अच्छी साउंड प्रोड्यूस करता है, क्वालिटी साउंड। आवाज़ डिस्टॉर्ट होती है जब आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं, और वो भी एकदम हाई लेवल पे, जहाँ पे मैक्सिमम मैं आपको इसमें दिखाऊंगा। सो दोस्तों, अभी जो आपने सुना वो था इसका जो बाहर से जो ऑडियो लोगों को सुनाई देती है, जहाँ जहाँ पे कैमरा एंगल गया है, उधर उधर किस तरह की साउंड जो आपको सुनाई देती है वो आपने अभी सुना होगा। और अभी मैं आपको डेमो दूंगा, जहाँ पे जब आप ड्राइवर सीट पे बैठते हैं तो आपको किस तरीके से साउंड आती है, हाइज़ की क्या वॉल्यूम रहती है, और लो फ्रीक्वेंसी किस तरह से आती है। आपको डिस्टॉर्शन नहीं सुनाई देगा। अगर आप हेडफोन्स यूज़ करते हैं, अच्छे वाले हेडफोन यूज़ करिएगा। मैं आपके लिए यहाँ पे माइक यूज़ कर रहा हूँ, आपको बहुत ही अच्छी साउंड इससे आने वाली है, और आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है सबवूफर की, कि जब आप ड्राइवर सीट पे बैठते हैं तो आपको किस तरह से साउंड जो आपको मिलती है। ओके, killed it.
it's murder, go crazy, berserker. I killed it, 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 it's murder. दोस्तों आपको कुछ इस तरह की आवाज़ जो है गाड़ी के अंदर सुनाई देती है। अब और क्या आपको बताया जाए इसमें, देखिए आपको हाइज़ भी अच्छे आते हैं यहाँ पे। आगे सिर्फ इसमें ट्यूटर्स हैं, वहाँ पे मैंने टीवी का स्पीकर लगा रखा है, वहाँ पे नीचे भी एक टीवी का स्पीकर है, वो आपको दिख रहा होगा। फिर पीछे जो है मैं आपने आपको सेटअप दिखा दिया, एक बेस ट्यूब है, और इसमें जो स्टीरियो लगा है वो हमान का है। इसकी मेरे को यार एक है तो ये बढ़िया है, ऐसी बात नहीं है कुछ, लेकिन इसकी मेरे को कुछ चीज़ें अच्छी नहीं लगी, जैसे कि ये कभी कभी इससे ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं होता है। और मैंने इसका मैनुअल पढ़ा था तो उसमें 25x4 लिखा था, 25 वाट, मतलब एक स्पीकर को 25 वाट स्प्रेड करता है, और इसके बॉक्स पे लिखा था 55 वाट। अब पता नहीं क्या असलियत है, क्या बोलूँ अब मैं। हाँ, बाकी सारी चीज़ें बढ़िया है, अच्छी साउंड करता है। जो मेरी बेस ट्यूब है वो RCA से कनेक्टेड है, और